आज हल्की हल्की बारिश है और सर्द हवा का रक्स भी है। आज फूल भी बिखरे बिखरे हैं और उनमें तेरा अक्स भी है। आज बादल गहरे गहरे हैं और चांद पे लाखों पहरे। कुछ टुकड़े तुम्हारी यादों के बड़ी देर से मेरे दिल में ठहरे। मेरे दिल पे यूं तुम छाए हो, आज याद बहुत तुम आए हो। आसमां